अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के ऊपर क्लिक करें जिससे आप रिसीव करेंगे मेरे वीडियो सबसे पहले। चले वीडियो देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, तरीका बता रहा हूँ कि किस तरीके से किस तरीके से जो है सॉफ्ट फूड तैयार करना है 3 डबल रोटी के लिए है। और ये असल में मेरी बेटी ने काट दी है, तो वो काटने से काम ख़राब हो गया, लेकिन बहरहाल इसको पूरा अंडा सही लेना नॉर्मल। ये है, इसको मुख्तलिफ़ किस्म की शक्लें इसकी, मैं ये वाला यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी हम बड़ी वाली ट्रे लेंगे। बड़ी वाली ट्रे में लेके ये ऐसे रखेंगे। बच जाएंगे, इसका भी मैं अभी तरीका बताता हूँ आपको। ये सर ये हो गया सारा कुछ। ये बड़े बड़े जो तिनके निकल रहे हैं इन्हीं को इसके ऊपर रखे हुए, ज़रा इस अंदाज से इसको करें। अच्छा, अभी ये अंडा आ गया, गलत आ गया, लेकिन इसको इस तरह रखना है। क्लियर है? चम्मच के साथ ज़्यादा करने का दिल करता है चम्मच से करें वरना हाथों से करें। इसमें अब कुछ बड़े भी हैं, कुछ छोटे भी हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो उसके सामने जब आएगा तो वो छोड़ेंगे भी नहीं। ठीक है जी, ये आपका सॉफ्ट फूड तैयार हो गया है। अभी इसके साथ एक नई आइटम ऐड करेंगे कल या परसों, वो जो एग्जैक्ट की हैंड फीड होती है, और 3-4 मेरे उस्ताद ने भी कहा है और 3-4 वीडियोस में भी मैंने देखा है, तो वो इस तरह यूज़ कर रहे हैं। तो वो लेके आएंगे, उसके साथ इसका यूज़ करेंगे। और मेरे पास उसका एक और अल्टरनेट है देसी। वो देसी ये है कि गंदम का आटा, मकई का, गंदम, बाजरा, इन सब के आटे बना के मिक्स करके 2 चम्मच लेके इसको बता, जैसे बकरे के लिए जवी तैयार करते हैं, वो पंजाबियों को सबको पता है जवी क्या होती है। उर्दू में मुझे नहीं पता क्या कहते हैं इसको, आई डोंट नो। ठीक है, ये आपकी सॉफ्ट